अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी चिकन। ये मैंने आधा किलो चिकन लिया है, जिसे मैंने पहले ही मैरिनेट करके रख दिया है। इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर, मैदा 1 चम्मच, दोनों 1-1 चम्मच, कॉर्नफ्लोर 1 चम्मच, मैदा 1 चम्मच, सोया सॉस, ग्रीन चिली सॉस, रेड चिली सॉस और विनेगर, ये मिला के मैंने 1 घंटा पहले इसे मैरिनेट होने के लिए रख दिया था, जो अभी ये फ्राई करने के लिए तैयार है। और इसकी ग्रेवी बनाने के लिए मैंने ये ग्रीन ऑनियन आता है, उसका वाइट पार्ट है, रेड चिली सॉस है, सोया सॉस है, 1 चम्मच मैंने सॉस लिया है, 1 चम्मच ग्रीन सॉस लिया है, ये मैंने शेजवान सॉस लिया है 1.5 बड़े चम्मच, वाइट विनेगर लिया है मैंने 1 लहसुन पूरा लिया है, जिसे हम तेल में फ्राई करेंगे, ग्रीन ऑनियन लिया है और ग्रीन कैप्सिकम लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ किस तरह इसे फ्राई करना है। मैंने एक पैन में तेल गरम करने के लिए रख दिया था। ये कुकिंग ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल। इसमें हम एक एक करके चिकन के पीसेस इसमें फ्राई करेंगे। अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ। इस तरह से हम एक एक पीस छोड़ेंगे। मैंने इस स्ट्रिप के इसमें लंबे लंबे शेप में चिकन को काट लिया था। इसे हम एक एक करके, और मैंने चिकन के अंदर रेड फूड कलर होता है वो भी मिलाया था, इसीलिए ये इतना रेड कलर दिख रहा है। देखिए, इस तरह मैं इस पीसेस को एक एक करके फ्राई कर लूँगी। इसी तरह से हमें सब चिकन फ्राई करके प्लेट में निकाल लेना है। इसका थोड़ा गोल्डन कलर आ जाए, फिर इसे हम थोड़ा पलट देंगे। रेड कलर डालने से जो इसकी जो खूबसूरती और अच्छी दिखाई देती, इसलिए मैंने इसमें रेड फूड कलर शामिल किया है। आप नहीं डालना चाहते तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। देखिए, मैंने इसे थोड़े पलट दिया है। अब वो उसकी दूसरी साइड से वो गोल्डन हो रहा है। इसी तरह हम सारे चिकन को फ्राई करके निकाल लेंगे। उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसीजर बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सब चिकन तल के रेडी है। अब मैं आपको इसकी ग्रेवी बनाने की रेसिपी बताती हूँ। मैंने जिस पैन में चिकन फ्राई किया था, अब इसी में मैं अपनी ग्रेवी भी रेडी करूँगी। इसमें मैंने थोड़ा सा तेल बचा लिया, बाकी तेल मैंने निकाल लिया। सबसे पहले हम तेल में गार्लिक फ्राई करेंगे। थोड़ा सा लाल हो जाने देंगे, हल्का सा। थोड़ी अच्छी खुशबू आने लगे तो समझ जाइए ये पक चुका है। इसके बाद हम थोड़ा ये लाल हो जाने के बाद जितने हमारे सॉस है, थोड़ी इसके बाद प्याज की पत्ती डालेंगे, ग्रीन ऑनियन, के बाद हम हमारा कैप्सिकम और सब सॉस शामिल कर देंगे। ये थोड़ा रेड हो चुका है। इसके बाद हम ग्रीन ऑनियन, जो वाइट ऑनियन का पार्ट है, वो थोड़ा सा ला लेंगे। इसे अच्छे से थोड़ा भून लेंगे इसे। इसे मैंने राउंड शेप में ही काटा है। ऐसे भी बहुत जल्दी पक जाती है। ग्रीन शिमला मिर्च, इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे थोड़ा सौटे करेंगे अच्छे से, ताकि ये थोड़ी नरम हो जाए।
उसके बाद हम हमारे जितने सॉस है वो सब शामिल कर देंगे। अब मैं अपनी सब सॉसेस डाल रही हूँ। पहले विनेगर डालूँगी जो 1 चम्मच था, सोया सॉस डालूँगी 1 चम्मच था, ग्रीन रेड चिली सॉस डालूँगी 1 चम्मच था, ग्रीन चिली जो 1 चम्मच था, उसके बाद शेज़वान सॉस जो 1.5 चम्मच मैंने लिया था। इसे भी हम अच्छे से इन सबको ज़रा मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए ज़रा ढक के रख देंगे। उसके बाद मैं इसमें कॉर्नफ्लोर की स्लरी बना के इसमें इसकी ग्रेवी लगाऊंगी। मैं अभी आपको दिखाती हूँ किस तरह बनाना है। फ्रेंड्स, मैं इसमें थोड़ी सी शुगर भी ऐड कर रही हूँ। देखिए ये बहुत थोड़ी सी है, हाफ चम्मच है, बस इतनी ही डालेंगे। देखिए 2-3 मिनट हो चुके हैं। मेरा जो गैस था फ्लेम वो स्लो था, अब मैं उसे फास्ट कर दिया है। सब्ज़ी भी जो है थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, नरम हो गई है। अभी मैं आपको स्लरी बताती हूँ। सॉस भी इससे अभी इस वक्त में शामिल करूँ सॉस। आप चाहे तो अगर आप तीखा नहीं खाते तो आप सॉस को थोड़ा और बढ़ा सकते, या तीखा खाते हैं तो आप अपने हिसाब से इसकी क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं, जितना आप स्पाइसी खाना चाहते हैं। फ्रेंड्स, मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाली इन सब्जियों में। ये जो है क्योंकि मुझे इसमें स्लरी मिलाना है, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला है ताकि इसकी ग्रेवी बन सके। इसके बाद जब मैं वो स्लरी डालूँगी कॉर्नफ्लोर की तो ये और थिक होती जाएगी। अभी देखिए मैंने इस तरह से मैंने पानी डाल के इस तरह से एक स्लरी तैयार कर ली कॉर्नफ्लोर की। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं। इसमें एक जोश आने के बाद मैं इसमें कॉर्नफ्लोर की जो मैंने स्लरी बनाकर डाली थी, पहले मैं ज़रा इसे हिला लूँगी क्योंकि ये कॉर्नफ्लोर जो है बैठ जाता है नीचे, तले में चिपकने लगता है। इसीलिए मैं इसे स्लो फ्लेम पे थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी। देखिए ये इस तरह से अच्छे से रेडी हो चुका है। अभी इसमें मैं जो हमने चिकन फ्राई करके रखे थे वो शामिल कर दूँगी। इस तरह से चिकन को अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे सब। देखिए मैंने ये अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी मैं इसे 2 मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। देखिए इस तरह 2 मिनट ढक के रख देंगे। उसके बाद मैं आपको डिश आउट करके बताती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। फ्रेंड्स, मैं ये बहुत दिनों के बाद आज ये वीडियो बना रही हूँ, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड ज़रूर करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको मेरी वीडियो हमेशा मिलती रहे। देखिए फ्रेंड्स, मेरा चिकन क्रिस्पी बनके तैयार है। देखिए इतना खूबसूरत मैंने इसे थोड़ा ग्रीन ऑनियन से गार्निश और ग्रीन कैप्सिकम से थोड़ा गार्निश किया है। इसे खाने में भी बहुत अच्छा है, मैंने इसे टेस्ट कर लिया है। आप भी इसी तरह से बहुत आसानी से घर में बन जाने वाली डिश है। आप भी इसे बनाइए, अपने मेहमानों, दोस्तों को और अपने घर में शेयर करिए। ये बहुत अच्छी डिश है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। देखिए कितनी खूबसूरती से, कितना अच्छा बना है, ये बहुत टेस्टी बना है। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।